क्या आपके मोबाइल की भी आवाज़ अचानक चली गई है? तो आज की वीडियो में यही बताएंगे कैसे अपनी आवाज़ पहले की तरीके वापस ला सकते हैं। जैसे देखते हैं हम यूट्यूब प्ले करके आपको दिखाते हैं, कोई भी हम वीडियो प्ले करते हैं इसे देख सकते हैं हमारा म्यूजिक नहीं बज रहा है। जैसे देखते हैं कोई हैंड फ्री नहीं लगी है और हमारी वीडियो नहीं बज रही है। जैसे देख सकते हैं हम कुछ और प्ले करके आपको दिखाते हैं। जैसे देख सकते हैं साइड बटन दबा के दिखाते हैं कि हमारी मोबाइल की आवाज़ फुल है, लेकिन फिर भी हमारी मोबाइल की आवाज़ नहीं आ रही। तो आज की वीडियो में यही बताएंगे अपनी मोबाइल की आवाज़ पहले के तरीके कैसे वापस ला सकते हैं। अगर आपकी मोबाइल की आवाज़ अचानक से चली गई तो सबसे पहले हम कुछ बेसिक बातों की बात कर लेते हैं और आखिरी की टिप सबसे इंपॉर्टेंट है। इस शुरू की सारी सेटिंग मैं जो बताता हूँ अगर काम नहीं करती तो लास्ट की सेटिंग 100% आपके मोबाइल में काम करेगी। तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखें, तभी आप समझ सकते हैं कैसे अपनी मोबाइल की आवाज़ पहले की तरीके वापस ला सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि सबसे पहले आप एक मोबाइल की चेक कर लें वॉल्यूम। सबसे पहले चेक कर लें कि आप मोबाइल साइलेंट पे ना लगाओ। इसके लिए इसे सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ आपको दिख रहा हो साउंड एंड वाइब्रेशन, उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपको 3 ऑप्शन खुलेंगे, मूड और वाइब्रेट और साउंड। जैसे देखते हैं तीनों ऑप्शन आपके मोबाइल में खुल जाएंगे। आपको ये चेक करना है कि आपका मोबाइल मूड पे ना लगाओ या वाइब्रेट पे ना लगाओ और आपका मोबाइल जो है वो साउंड पे लगाओ। लगा होने के बाद और एक चीज आपको और चेक करना है कि आपके मोबाइल की वॉल्यूम फुल हो। या आप साइड वाला प्रेस करेंगे तो यहाँ पास आपको 3 डॉट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पास आप देख सकते हैं इस तरीके से होगा। आपको जाइए चारों फुल कर लेना होगा। इस तरीके से मोबाइल की आवाज़ आपको फुल कर लेना होगा। देखना होगा कि आपके मोबाइल की आवाज़ आ रही है कि नहीं आ रही। अगर फिर भी नहीं आ रही है मोबाइल की आवाज़ आपकी तो आप नेक्स्ट सेटिंग पे आते हैं। सबसे पहले जो है हमें अपने सेटिंग में जाना होगा और यहाँ सेटिंग ओपन करेंगे। सेटिंग ओपन करने के बाद आप यहाँ नोटिफिकेशन पे क्लिक करेंगे। अगर आपको कोई सी सेटिंग नहीं मिलती है तो आप सर्च करके भी ढूंढ सकते हैं। आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन पे क्लिक करना होगा। नोटिफिकेशन पे क्लिक करने के बाद अब नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ नोटिफिकेशन पे क्लिक करने के बाद अब आपको मिल रहा होगा डू नॉट डिस्टर्ब, इस पे क्लिक करेंगे और आप देख सकते हैं ऊपर यहाँ पास आपको देखना होगा कि आपको जो है मोबाइल डू नॉट डिस्टर्ब पे ना लगाओ। अगर डू नॉट डिस्टर्ब पे लगा होगा तो मोबाइल की आवाज़ आपकी नहीं आएगी, इसलिए आप ये जरूर चेक कर लें कि आपका डू नॉट डिस्टर्ब ना लगाओ। अगर इस तरीके से देख सकते हैं आपका डू नॉट डिस्टर्ब ऑन होगा तो इसको ऑफ कर लेंगे। अगर आपके मोबाइल में ऑन है आपको एक चीज़ और चेक करनी होगी कि आपका मोबाइल जो है वॉल्यूम लिमिट पे ना लगाओ। इसके लिए यहाँ ऊपर ध्यान दे सकते हैं, यहाँ पास आप सर्च करेंगे वॉल्यूम लिमिट, उसके बाद दे सकते हैं आप क्लिक करेंगे मीडिया वॉल्यूम लिमिट, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पास आपको देखना होगा कि आपकी जो है वॉल्यूम लिमिट कितनी है। जैसे देख सकते हैं अगर आप मोबाइल में ये ऑन है तो इसे ऑफ कर लें सबसे पहले और यहाँ पर आप चेक करेंगे कि जब आपकी चीज़ ऑन होगी तो यहाँ पर देख सकते हैं कि आपकी वॉल्यूम लिमिट कितनी लगी हुई है। अगर मान लीजिए कम लगी होगी तो इससे भी आपके मोबाइल की आवाज़ नहीं आएगी, ये बिल्कुल बंद हो जाएगी। तो एक बार जरूर चेक कर लें कि आपके मोबाइल की वॉल्यूम फुल हो और ये सेटिंग ऑफ हो। जैसे देख सकते हैं इसके बाद हम बाहर आ जाते हैं और सबसे बड़ी चीज़ अगर आपके मोबाइल की आवाज़ जो है नहीं आ रही या धीमी आ रही है, ये काम और कर सकते हैं कि अपने स्पीकर को किसी सॉफ्ट ब्रश से सफा कर सकते हैं। अल्कोहल है या फिर आपके घर में कोई सैनिटाइजर है जिसका यूज़ करके आप अपने स्पीकर को सफा कर सकते हैं। जैसे देखते हैं आप अगर इस तरीके की हैंड फ्री यूज़ करते हैं और लगाते हैं, लगाने पे क्या होता है ये हैंड फ्री हमने लगाई और हमने हटा दी, लेकिन हमारे मोबाइल में यह हैंड फ्री शो होती रहती है, हमारे साउंड को हैंड फ्री पे ट्रांसफर होती रहती है। इससे हमारे मोबाइल की आवाज़ नहीं आती। हम बता चुके हैं जब आप प्ले करते हैं तो जैसे देख सकते हैं हम प्ले करते हैं और मेरी मोबाइल की आवाज़ नहीं आ रही क्योंकि यहाँ पर देख सकते हैं आप हैंड फ्री का आइकन दिखाई दे रहा है, इससे हमारे मोबाइल की आवाज़ नहीं आ रही है। तो इसको कैसे हटा सकते हैं ये भी बताते हैं। और अगर आपने कोई स्टैंड ऐप इंस्टॉल किया जिसकी वजह से आपके मोबाइल की आवाज़ चली गई तो उस ऐप को अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं। सिंपली इस सेटिंग को करने के लिए आप सेटिंग में जाएंगे, ओपन करेंगे। सेटिंग ओपन करने के बाद नीचे आएंगे, यहाँ आपको मिलेगा जनरल मैनेजमेंट। आपको यहाँ जनरल मैनेजमेंट पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर देख सकते हैं रीसेट सेटिंग, उस पर क्लिक करेंगे। रीसेट सेटिंग पे क्लिक करने के बाद यहाँ बस आपको और भी सेटिंग मिल जाती है, रीसेट ऑल सेटिंग, रीसेट नेटवर्क सेटिंग और रीसेट एंड वाईफाई सेटिंग और नीचे सेटिंग मिल जाती है। डाटा फैक्ट्री रीसेट बिल्कुल नहीं करना है क्योंकि इससे करने से आपके मोबाइल का डाटा चला जाएगा, लेकिन आप लास्ट में अगर सारी सेटिंग आपको मोबाइल में काम नहीं करती तो आप डाटा फैक्ट्री रीसेट कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको सारा डाटा अपने सेव करना होगा तभी आप डाटा रीसेट करें क्योंकि इससे मोबाइल का डाटा सारा चला जाएगा। जैसे हमने बताया हमें सिर्फ सेटिंग रीसेट करना है, इस पर क्लिक करेंगे ऑल रीसेट सेटिंग, सिंपली इस पर क्लिक कर लेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ जानकारी आपको दी जाती है। इसे देख सकते हैं सिक्योरिटी सेटिंग एंड लैंग्वेज अकाउंट पर्सनल डाटा एंड सेटिंग एंड डाउनलोड, यानी कि जो आपके मोबाइल में से कोई आपने वाईफाई कनेक्ट कर रखा है या फिर कोई जो आपकी सेटिंग है, जो लैंग्वेज आपने अपनी तरह से इस मोबाइल की सेटिंग की है, यानी अपने हिसाब से मोबाइल को पूरी तरीके से अपनी मोबाइल को पूरी तरीके कस्टमाइज किया है, यानी वो सेटिंग आपकी पूरी तरीके नहीं हो जाएगी। जैसे आप मोबाइल पहले लाए तो वैसी आपकी मोबाइल की सेटिंग हो जाएगी। एक्स्ट्रा जो आपने सेटिंग अपनी कस्टमाइज की है वो सेटिंग आपकी चली जाएगी। लेकिन सेटिंग रीसेट करने से कोई आपका डाटा लॉस नहीं होगा था, सिर्फ आपकी सेटिंग रीसेट होती है। और जैसे हम करके भी दिखाते हैं, हम अभी आपको फिर एक बार दिखा देते हैं। जैसे देख सकते हैं
हमने वॉल्यूम भी अपनी फुल कर लिया है और उसके बाद भी हमारे मोबाइल की आवाज़ नहीं आ रही है, दे सकते हैं। लेकिन अब करते हैं हम सेटिंग रीसेट। जैसे मैंने बताया सेटिंग में जाएंगे, सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर नीचे आएंगे और अगर आपको ये सेटिंग नहीं मिलती तो आप सर्च करके भी ढूंढ सकते हैं। आपको बता देते हैं सर्च करके भी ढूंढ सकते हैं। यहाँ पर देखते हैं रीसेट ऑल सेटिंग आ गया है। आप ऊपर सर्च करेंगे रीसेट के नाम से तो आपको मिल जाएगी। सिंपली इस पर क्लिक करेंगे और नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर दे सकते हैं रीसेट ऑल सेटिंग। सिंपली इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको दिखिएगा, यहाँ पर आपको मिलेगा रीसेट सेटिंग। सिंपली इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको पैटर्न डालना होगा, यानी आपको मोबाइल का जो पैटर्न है वो आप डालेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं रीसेट सेटिंग, उस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देखते हैं रीस्टार्टिंग डिवाइस एंड टू रिस्टार्ट सेटिंग वेट, यानी कि आपकी सेटिंग जाए मोबाइल आप, यानी आपको मोबाइल जाए ऑफ होकर ऑन होगा तब तक आपको अपने मोबाइल को छेड़ना नहीं है, यानी कि पावर बटन या कोई बटन आपको एक्स्ट्रा नहीं दाबना। सिंपली कुछ देर के लिए आप वेट करेंगे और फिर आपकी मोबाइल की आवाज़ ऑटोमेटिक खुद वापस आ जाएगी। लेकिन आपको कोई पावर बटन या कोई भी बटन आपको यूज़ नहीं करना, कुछ देर आपको सिर्फ वेट करना है। जैसे देखते हैं हमारा मोबाइल ऑन हो रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं हमारी जब मोबाइल ओपन हो चुका है, ऑफ होकर ऑन हो चुका है, तो हम आपको दिखाते हैं। यहाँ पर आप यूट्यूब ओपन करेंगे या कोई भी ऐप ओपन करके आप प्ले करेंगे। जैसे मैंने बताया देखो वाईफाई मेरा कनेक्ट था और मेरा वाईफाई ऑफ हो चुका है, इसके लिए हमें वाईफाई अपना कनेक्ट करना होगा। जैसे मैंने बताया था आपको वाईफाई पहले से डिस्कनेक्ट जो पासवर्ड वगैरह है वो पूरी तरीके से चले जाएंगे, तो दोबारा कनेक्ट करना पड़ा और इसके लिए आप जाए कल सुबह सवेरे जो पहला अब यहाँ पर आप जैसे देखते हैं अब मोबाइल में आवाज़ पहले की तरीके वापस आ गई है। तो इसी प्रकार आप भी अपने मोबाइल की सेटिंग रीसेट करके मोबाइल की आवाज़ पहले की तरीके वापस ला सकते हैं। लेकिन ये याद रखें अगर आपकी सारी सेटिंग काम नहीं करती तो आप लास्ट में फैक्ट्री डाटा रीसेट भी कर सकते हैं, लेकिन आपको डाटा पहले अपना सारा सेव कर लेना। सारी सेटिंग करने से पहले एक बार मोबाइल को ऑफ करके ऑन जरूर कर लें, रिस्टार्ट जरूर कर लें, तो हो सकता हो आपके मोबाइल की आवाज़ आ जाए। फिर बाद में आप ये सब सेटिंग भी कर सकते हैं। जैसे देख सकते हैं हमारा हेडफोन जैक इसमें फंस गया था जिसकी वजह से हमारे मोबाइल की आवाज़ नहीं आ रही थी, या अदर कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि कभी कभी हेडफोन हैंड फ्री यूज़ नहीं करते तब भी हमारे मोबाइल की आवाज़ चली आती है, क्योंकि सेटिंग एरर की वजह से भी हमारे मोबाइल की आवाज़ चली आती है, तो इससे भी वापस आ सकती है। कोई अदर इशू भी हो सकता है, तो आप लास्ट में सेटिंग रीसेट कर सकते हैं। फैक्ट्री डाटा रीसेट तभी करें जब अपना डाटा मोबाइल का सारा सेव कर लें। तो वीडियो अच्छी लगी लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब कमेंट करें। और अगर कुछ आपके मोबाइल में की सेटिंग काम नहीं कर रही या फिर कुछ समझ में नहीं आ रहा तो कमेंट करके हमसे पूछ भी सकते हैं। और कौन से आपके मोबाइल में कौन सी सेटिंग और आपके मोबाइल में कौन सी सेटिंग काम की कमेंट करके जरूर बताएं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।